लीडरशिप एंड मैनेजमेंट. लीडरशिप एंड मैनेजमेंट क्या होता है प्रॉपर, आज हम उसके बारे में भी बात करेंगे. पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन फॉस्टर्स द डेवलपमेंट ऑफ लीडरशिप एंड मैनेजमेंट स्किल्स एसेंशियल फॉर इफेक्टिव गवर्नेंस. जो इसके स्किल्स होते हैं वो बहुत इफेक्टिव होते हैं एक गवर्नेंस सेक्टर में. Professionals in these field are equipped to navigate complex challenges. Complex challenges means आपके जो बहुत hard challenges होते हैं and इसको properly manage करते हैं resources के साथ. Hello everyone, myself Disha. So today's topic is all about why to choose public administration. So चलिए इसके बारे में आज discussion करते हैं. Unlocking the potential, the benefits of choosing public administration. Basically, introduction के ऊपर बात करते हैं public administration की. Exploring the benefits of public administration can lead to a deeper understanding of its impact on society. Public administration एक proper आपकी deeper understanding enhance करता है society में. This presentation will highlight the advantages of choosing a career in public administration and the potential it holds for positive change. ये proper जो आपकी presentation है ये proper एक highlight करेगी कि आप public administration क्यों choose करते हो and उसके क्या impacts होते हैं आपकी society से and daily basis की life पे. The field of public administration offers a wide range of career opportunities. Basically, बहुत ज़्यादा एक wide range में आपको career opportunities भी provide करता है. जैसे कि in government sector, in non-profit organizations and in international agencies. ये आपके तीन sectors होते हैं, international agencies, government sectors and non-profit organization. Professionals in this field play a crucial role. जो professional होते हैं वो एक बहुत crucial role play करते हैं, जैसे कि shaping policies, policies को shape करने में and deliver करते हैं essential service को communities के through. The next is what is the impact on society. इसका impact क्या पड़ता है society पे, वो अब इस बारे में हम बात करेंगे. Choosing a career in public administration provides an opportunity to make a meaningful impact on society. अगर आप public administration choose करते हो, ये proper आपको opportunity provide करता है कि आपका proper एक meaningful way में impact कैसे पड़ेगा society के ऊपर. By working in this field, individual can contribute to the development and implementation. जो individual है इस field में काम करके contribute भी कर सकते हैं basically development की side and implementation of the policies that address social issues and improve the quality of life for citizen. And ये improve भी करता है quality में citizens की life को. Basically, the next is leadership and management. Leadership and management क्या होता है? Proper आज हम उसके बारे में भी बात करेंगे. Public administration fosters the development of leadership and management skills essential for effective governance. जो इसके skills होते हैं वो बहुत effective होते हैं एक governance sector में. Professionals in these fields are equipped to navigate complex challenges. Complex challenges means आपके जो बहुत hard challenges होते हैं and इसको properly manage करते हैं resources के साथ and lead teams to achieve organizational goals. And team को achieve करने के लिए proper जो इनके goals होते हैं कहीं ना कहीं enhance भी करते हैं. The next is ethical decision making. इसमें आप decision making कैसे लेते हो वो ही proper आपको अब इसमें पढ़ेंगे. Ethical considerations are integral to public administration, emphasizing the importance of integrity. Integrity की importance क्या होती है and accountability की importance क्या होती है decision making में.
दिस फॉस्टर्स अ कल्चर ऑफ ट्रांसपेरेंसी, एक प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी प्रोवाइड कर देता है एंड ट्रस्ट भी प्रोवाइड कर देता है, और ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है आपका पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में कॉन्फिडेंस को मेंटेन करने के लिए गवर्नेंस की साइड पे। द नेक्स्ट इज पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन इनकरेजेस इनोवेशन एंड एडेप्टेबिलिटी टू एड्रेस इवॉल्विंग सोसाइटियल नीड्स। सोसाइटियल नीड्स को भी कहीं ना कहीं इनोवेट करता है, अडेप्ट करता है एंड आपके चैलेंजेस को भी अडेप्ट करता है। प्रोफेशनल्स इन दीज फील्ड आर एम्पावर्ड टू डेवलप क्रिएटिव सॉल्यूशन। जो प्रोफेशनल्स हैं इस फील्ड में वो एक डेवलप करने के लिए क्रिएटिव आइडियाज को जनरेट करते हैं एंड अडेप्ट टू चेंजिंग सर्कमस्टांसेस, एंड अडेप्ट करते हैं जो आपके सर्कमस्टांसेस चेंज होते हैं टाइम टू टाइम उसको भी कहीं ना कहीं। ड्राइविंग प्रोग्रेस एंड इम्प्रूवमेंट, एंड बेसिकली इम्प्रूवमेंट की और कहीं ना कहीं एनहेंस करते रहते हैं कि कैसे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के सेक्टर में डेवलपमेंट हो सकती है आपकी। अब इसका नेक्स्ट जो फैक्टर आता है कि व्हाट इज ग्लोबल एंगेजमेंट, मींस कि कहाँ कहाँ हम पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन को स्प्रेड कर सकते हैं, इसका क्या ग्लोबल इम्पैक्ट है, क्या इसके एडवांटेजेस हैं। पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ऑफर्स अपॉर्चुनिटीज फॉर ग्लोबल एंगेजमेंट थ्रू इंटरनेशनल डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स, डिप्लोमेसी एंड कोलैबोरेटिव एफर्ट्स टू एड्रेस ग्लोबल चैलेंजेस। एक बहुत ही वाइड रेंज में अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है आपकी ग्लोबल एंगेजमेंट में, जैसे कि इंटरनेशनल डेवलपमेंट के थ्रू, साइड बाय साइड डिप्लोमेसी के थ्रू एंड कोलैब्स करके भी कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करता है। दिस प्रोवाइड्स अ प्लेटफॉर्म फॉर प्रोफेशनल टू कॉन्ट्रीब्यूट टू पॉजिटिव चेंज ऑन अ ग्लोबल स्केल। ये एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है प्रोफेशनल्स को कि वो अपना जो करियर है बेसिकली वो कंट्रीब्यूट कर सकते हैं एंड इसमें उनको कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव चेंज भी नजर आता है साइड बाय साइड। द लास्ट इज कंक्लूजन कि बेसिकली पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन क्या रोल प्ले करता है साइड बाय साइड, इसका प्रॉपर एक कंक्लूजन पे डिस्कशन होगा। चूजिंग पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन एज अ करियर path offers a myriad of benefits, means यहाँ पे आपको plethora of benefits provide करता है, different types of benefits provide करता है, including the opportunity provide करता है, make a positive impact, एक positive impact कैसे पड़ेगा society के ऊपर and उसको आप develop कैसे करेंगे अपने essential skills के साथ, साइड बाय साइड अपने गोल्स को कैसे ग्लोबल इनिशिएटिव्स में कंट्रीब्यूट करेंगे। इट इज़ अ फील्ड दैट होल्ड्स ग्रेट पोटेंशियल फॉर इंडिविजुअल, बहुत ही एक्स्ट्रा पोटेंशियल होल्ड करता है इंडिविजुअल्स के लिए। सीकिंग टू ड्राइव मीनिंगफुल चेंज, बेसिकली आप अपना मीनिंगफुल एक चेंज, एक बिहेवियर, एक एनहेंसमेंट कैसे अपनी पर्सनैलिटी में ग्रो करते हैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू, तो वो ही सारी चीजें आपको बताता है कि आप अपना पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन चूज करके अपने अंदर क्या क्या चेंजेस पा सकते हैं। सो दैट्स ऑल फ्रॉम माय साइड, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।